Once again, Deep John Doe, Bohemia, Jay Static on the beat. क्या है होना हैं तो बन जा फिर बाहुबली अज ले यार इथे नहीं रखना ये कोड तो जाकड़ा एक मनो कैमरे ना वीडियो बनाना 1 hour later. एक मिनट भाई आज का व्लॉग शुरू हो रहा है फिर स्ट्रेट ऑन द ग्राउंड ठीक है व्लॉग की शुरुआत करते हैं कोच के साथ सो कोच Yes, we have won the toss and we're going to bat now. Thank you, David, for winning the toss, and it's going to be an amazing match today. Though India and Pakistan are playing over there, we want to play here. Let's see David's team win or Rams. So, what is the bet? कौन जीत रहा है? क्या लगा? कोल्ड ड्रिंक लगी है? कोल्ड ड्रिंक लगी है ਵੱਲੋਂ ਇਹ ਭਾਜੀ ਨੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਟੌਸ ਦੀ ਇਹ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਜਿੱਤੂਗਾ ਤੇ ਮੈਂ ਖਵਾਉਂਗਾ ਜੇ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ खवाऊंगा नहीं पिलाऊंगा ठीक है तू खवाऊंगा करी जाना ठीक है ते भाई अपनी आ गई है बैटिंग सांझा मैच लगा ठीक है बंदे किन्ने अपने 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 ही है सारे कोई ज़्यादा बंदे नहीं बाहरों कोई टीम आई नहीं जिंदे नाल मैच सीगा एक्चुअली उन्हों का टूर्नामेंट चल रहा ਤੇ ਆਪਾਂ ਹੁਣ ਖੇਡਣ ਇੱਥੇ ਹੀ ਖੇਡਣ ਲੱਗੇ ਆ ਕੋਈ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਹੈ ਨਹੀਂ ਠੀਕ ਹੈ ਤੇ ਮੀਂਹ ਦੇ ਵੀ ਅਸਰ ਪੂਰੇ ਆ ਬੱਦਲ ਹੋਏ ਪਏ ਆ ਦੇਖੋ ਕੀ ਬਣਦੀ ਗੱਲ ਠੀਕ ਹੈ ਬੰਦੇ ਆਪਣੇ ਉਹ ਨਹੀਂ ਆ ਉਹ ਆਪਣੇ ਵੀਰ ਭਾਜੀ ਆ ਠੀਕ ਹੈ ਵੀਰ ਭਾਜੀ ਵੈਸਟ ਇੰਡੀਜ਼ ਦੀ ਟੀਮ ਆਈ ਨਹੀਂ ਅੱਜ आज सफर 1 hour later. अब ये दोनों कैप्टन आमने सामने ठीक है टॉस हो गया बैटिंग हमारी आ चुकी है कोल्ड ड्रिंक की लग चुकी है हैं भाई चढ़ गया पहले ही आशीष चढ़िया वा उधर देख कप्तान आ तू कप्तान है तू एंड जाएगा कप्तान ਜਿਹੜੇ ਹੁੰਦੇ ਉਹ ਲਾਸਟ 'ਚ ਖੇਡਦੇ ਹੁੰਦੇ ਜਿਹੜੇ ਕਪਤਾਨ ਹੁੰਦੇ ਆ ਪਤਾ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਕਪਤਾਨ ਨੂੰ ਤਾਂ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਦੀ ਲੋੜ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਪਤਾਨ ਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲੋੜ ਹੁੰਦੀ ਅੱਜ ਦਾ ਮੈਚ ਬਹੁਤ ਉਮੀਦ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਜਿੱਤ ਕੇ ਜਾਵਾਂਗੇ ਦੂਸਰਾ ਉੱਪਰੋਂ ਰੱਬ ਵੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਮੌਸਮ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਹਾਂ ਜੇ ਆਪਾਂ ਮੌਸਮ ਨੂੰ ਦੇਖੀਏ ਉਹ ਵੀ ਇਹ ਤੇ ਕਿਰਪਾ ਕੀਤੀ ਆ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਇੰਡੀਆ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦਾ ਮੈਚ ਹੈ ਅੱਜ ਜੇ ਮੀਂਹ ਪੈ ਗਿਆ ਫਿਰ ਕੈਂਸਲ ਹੋਊਗਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਹੋਊਗਾ ਮੈਂ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦਾ ਹੋ ਜੇ ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ ਜਾ ਕੇ ਮੈਚ ਹੀ ਦੇਖੀਏ ਘਰੇ ਬੈਠ ਕੇ ਸਾਰੇ ਬੈ ਕੇ ਮੈਚ ਦੇਖੀਏ चलो मैच शुरू होने जा रहा है ठीक है हाँ जी होल्डिंग ऑन कैप्टन बोले ओ भाई ओ कैप्टन आमने सामने क्या बात है क्या फर्क है तेरी बॉलिंग में और मेरी बॉलिंग में बहुत ज़्यादा पता है क्या फर्क है ऊपर देख और नीचे देख जितना इसमें डिफरेंस है ना उतना ही है वो ये देख ये फर्क है ये फर्क है जितना एक सही बॉल एक वाइड बॉल में होता है ठीक है ये फर्क था 2 hours later. बहुत भारी डिस्कशन चल रही है भाई यहाँ पे ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਕਿ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਆਣਾ ਜਾਂ ਉਧਰ ਨੂੰ ਆਣਾ ਇਨੀ ਕਲਾਸ ਆਪਣੀ ਬੈਟਿੰਗ ਨੂੰ ਭਾਵੇਂ ਸਿੰਗਲ ਰੱਖੀਏ 8 ਓਵਰ ਖੇਡ ਜਾਣਾ 8 ਓਵਰ ਖੇਡਣੇ ਚਲੋ ਇਹ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਚੱਕੀ ਗਈ शाबाश बोबड़िया ਤੇ ਮੀਂਹ ਪਈ ਜਾਂਦਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤੇ ਇੱਥੇ ਕੋਈ ਜ਼ਿਆਦਾ ਖਾਸ ਹੈ ਨਹੀਂ ਪਰ ਚਲੋ ਪੈਕਅਪ यार ये क्या बात अच्छा हो गया शुरू हो गया यहाँ भी One eternity later. चलो भाई मैच तो हुआ नहीं इसे कहते हैं ठीक है ग्राउंड की हालत ये है बारिश सो भाई कैसा रहा मैच इधर बताओ भाई क्या हो गया तूने कितने कैच छोड़े नहीं भाई इतने पैसे खाए भाई अभी मैच तो था नहीं खैर जो दूसरी टीम आनी थी वो आई नहीं उसका टूर्नामेंट था सेक्टर 40 चंडीगढ़ में ठीक है तो अभी क्या है हिसाब किताब था अभी हम
बस एक फ्रेंडली हमने खुद का ही अपना मैच लगाया। ग्राउंड की हालत मैं दिखा देता हूँ, ये है, बारिश हो गई हटी है, ठीक है। इधर से मौसम साफ़ हो गया, लेकिन यहाँ ये हालत है और ग्राउंड का ये हाल है, ठीक है। और ये अपने जूते देखो। 1 hour later. Hi, good evening all of you. फिर से आ गए रे बाबा। Welcome to the wonderful day, Team India versus Team Bangladesh. Team India versus Team Bangladesh. It was a great day. Now I welcome Coach Rajinder to please come on here. Welcome, Coach Rajinder. Welcome. Thank you very much. Oh, what do you want to say about the today's inning? Today's inning was a wonderful inning. I've never played a match like this, and we have created some new records against the rival team. And they were super excited that they would win this game, but unfortunately, not unfortunately, I must say that fortunately, and our Shobin played a very nice game. Today's He Shobin played a slam shot, and I'm very happy about it. Yeah, that's absolutely right, Coach. What do you want to say about the opponent? They couldn't make a Guinness World Record today. What do you want to say about Brother B? Yes, every then and now when we come to play, we have same team. Every then and now when we come to play, Veer has to say that we have created a record. He always say that we have finished this game between 15 to 20 runs and they won the game. Today they made a highest runs on this kind of pitch where all water kind of situations are there. So they made a highest run chase and we were able to make it. Even though when we lost our crucial wickets, we were able to finish that. Wonderful inning by the Coach Rajinder. And one more thing, what do you want to like to say about today's rainfall and today's weather? Yes, Have you ever played in this weather? Yes, I must say that I've never played in this kind of situations. But since we took our time out and we came all over to play, and we have never gotten wet from a long time, and it was a wonderful play. I think all the people who are sitting in their houses, they must be watching us from the balconies, and that's what I can say. Thank you, Coach Rajinder, for being on here, and wonderful game by Coach Thank you. Rajinder. I hope we will see a good game with Coach Rajinder and the opponent Brother B, Guinness Book of Record. यस। तो अभी ये बारिश का ये हाल है ग्राउंड का भाई। तो अभी अपन ने क्या है, थोड़ा चाय समोसे का प्लान बनाया। आशीष भाई, चाय समोसे का प्लान है? बिल्कुल। ठीक है। मौसम में चाय समोसे और गर्मा गर्म जलेबी मिल जाए। वो भी ओपोनेंट की तरफ से। वो भी ओपोनेंट की तरफ से, ये ओपोनेंट टीम हमारी। वीर भाई, इनका कैप्टन कहाँ है? कैप्टन मुंह छुपाए कहाँ खड़ा है? ये कैप्टन है। आप कुछ कहना चाहेंगे आज के मैच के बारे में? कहना चाहेंगे आज हमने एक नया रिकॉर्ड बनाया है। क्या रिकॉर्ड बनाया आपने? साथ में टीम ऑल आउट। साथ में 2.5 ओवर प्लस 2.5 ओवर में पूरी टीम ਇਹ ਇਤਿਹਾਸਿਕ ਮੈਚ ਸੀਗਾ, ਜਿਹੜਾ ਦੂਸਰਾ ਮੈਚ ਸੀਗਾ ਉਹ ਇਤਿਹਾਸ ਰਚਿਆ ਗਿਆ ਬਾਰਿਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਤੋਂ ਸਾਡੇ ਕੋਚ ਸਾਹਿਬ ਔਰ ਡੇਵਿਡ ਜੋ ਕੈਪਟਨ ਟੀਮ ਦਾ, ਉਹ ਅੱਜ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਤੋਂ ਇੱਕ ਵਾਰੀ 11 ਰਨ 12 ਰਨ 13 ਰਨ ਤੇ ਆਲ ਆਊਟ ਹੋਣ ਵਾਲੀ ਟੀਮ ਅੱਜ 2.5 ਓਵਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਆਲ ਆਊਟ ਹੋ ਗਈ ਔਰ 6 ਸਕੋਰ ਤੇ ਆਲ ਆਊਟ ਹੋਈ। ਅੱਜ ਬਹੁਤ ਹੀ ਅੱਛੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਜਿੱਤੇ ਆ, ਅੱਜ ਦੀ ਟਰੋਫੀ ਇਹ ਜਿੱਤੇ ਆ, ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਵਧਾਈਆਂ ਦਿੰਦੇ ਅਸੀਂ। ਪਰ ਇਹ ਬਹੁਤ ਸ਼ਰਮਨਾਕ ਦੂਜੀ ਹਾਰ ਜਿਹੜੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਹਾਰ ਦਾ ਮੂੰਹ ਦੇਖਿਆ ਬਾਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਪਰ ਜਿੱਤੇ ਆ। ਪਰ ਬਹੁਤ ਅਸੀਂ ਵੀ ਖੁਸ਼ੀ ਪ੍ਰਗਟ ਕਰਦੇ ਆ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਪ੍ਰਤੀ ਕਿ ਅੱਜ ਦੀ ਟਰੋਫੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿੱਤੀ ਆ। बहुत बढ़िया जी, बहुत बढ़िया, क्या बात है। ये और आप सर कुछ कहना चाहेंगे? आपने 3 कैच छोड़े। भाई जो मर्जी है, ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਕਿ ਭਾਈ ਮੇਰੇ ਕਪਤਾਨ ਨਹੀਂ ਪੈਸੇ ਹੋਰ ਕੋਈ ਦਿੱਕਤ ਨਹੀਂ। ਇਹਦਾ ਮੈਨੂੰ ਸ਼ੱਕ ਆ ਕਿ ਮੇਰੇ ਕਪਤਾਨ ਨੇ ਪੈਸੇ ਲਏ ਆ। फिर आपको कैप्टन के साथ मीटिंग करनी पड़ेगी। Now I welcome अरे मुझे चक्कर आने लग गया अब। Coach Rajinder to please come on the stage and represent Royal Enfield Bullet to man of the match Shobin. Hand over to Coach Rajinder. Shobin, please. Shobin, kindly come on the stage. Thank you. And what do you have to say about आज के आपके गेम के बारे में क्या कहना चाहोगे? आज आपने एक ऐतिहासिक पारी खेली है क्योंकि 2 रन तेरा तो गेम बचाना पड़ेगा। जिस मिस्त्री को, जिस पत्थर को राज मिस्त्रियों ने निकम्मा समझा, वो कोने का पत्थर निकला आज हमारे लिए। तो थैंक यू सो मच सबसे पहले तो कैमरे में बुलाने के लिए मुझे।
ठीक है। और सबसे बड़ी बात आज की मैच के लिए तो मैं कहूँगा मेरा जो मतलब जो आपने मुझे समझाया कि थोड़ा सा लाइन से आगे आज खड़े होके मेरा खेलना है, ठीक ऐतिहासिक है? वो जो एक जो स्ट्रेटेजी थी थोड़ी वो काम आ गई आज, नहीं तो दो usually स्कोर मैं का क्या- बेस्ट आज मेरा हाईएस्ट स्कोर रहा। तो यूजुअली क्या होता है कि मैं लाइन से पीछे खड़ा हुए खेल रहा होता हूँ तो आज तो आपको- पहली बॉल पे आउट हो जाता हूँ। जब आपको ये आज बुलेट नहीं मिला है तो आप एक राउंड लगा के मैं चाहूंगा कि बुलेट स्टार्ट करके एक राउंड हम बुलेट की तरफ चलते हैं सारे, कैमरा टुवर्ड्स द बुलेट। कैसा लगा? बहुत बढ़िया। चलो चले इधर दी आ जाओ दोबारा दोबारा इधरों ही आयो। पास हो जाना गुरु नानक। हाँ हाँ चल चले वो बहुत ही प्यारी इनिंग रही आज की, और आज के मैच में जितना हमने आनंद लिया है वैसा आनंद हमने कभी भी नहीं प्राप्त किया। एंड इट वाज अ वंडरफुल प्ले। आपके लिए क्या पहली बारी से हो गया। अगले संडे ही आवांगे फिर साहब फिर ਤਾਂ ਹੀ ਮਿਲਣੀ ਸਾਫ ਹਾਂ। ਇਹ ਕੋਈ ਦੂਜੀ ਟੀਮ ਆਈ ਹੁੰਦੀ ਨਾ ਫੇਰ ਹੀ ਖੇਡੇ ਨਾ ਦਿਆ ਆਪਾਂ ਹੀ ਖੇਡ ਲਿਆ ਜਿਹੜਾ मैंने ना शुरुआत की थी बारिश से की थी। ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਇੱਧਰੋਂ ਹੀ ਚੱਲਦੇ ਮਜ਼ਾ ਲੈ ਇੱਧਰੋਂ ਹੀ ਚੱਲਦੇ ਆ, ਮਜ਼ਾ ਇੱਧਰੋਂ ਹੀ ਆਣਾ। ਇੱਧਰੋਂ ਹੀ ਆ ਭਾਜੀ ਕੋਈ ਨਾ ਚਲੋ। कुछ बंदे ने मारा दोबारा जिस बंदे को आता नहीं था। जिस बंदे को आता नहीं था ये तुम्हारी गलतफहमी है, आता था लेकिन हम मारते नहीं है। जिस दिन हम मारते हैं उस दिन आप शांत हो जाते हो। मार दिया भाई, आज हमारे साथ गद्दारी हो गई।